आज हम लोग बात करने वाले हैं अल्केम ड्रिल सिरप के बारे में। तो ये जनरली सर्दी खांसी में यूज़ किया जाता है और हर एक खांसी कोरोना नहीं होती है, इसके बारे में भी आपको पता ही होगा। तो नॉर्मल जो खांसी होती है बस उसमें आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आप यहाँ पे कफ वगैरह हो रहा हो या फिर जो है कफ बहुत ज़्यादा निकल रहा हो या सूखा खांसी हो, वैसे कंडीशन में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका प्रिंट जो है आप देख सकते हैं, यहाँ 100 ml का जो है बॉटल है हमारे पास और इसका 95 रुपया प्रिंट है। और अभी तो बहुत ज़्यादा सब लोग घबराए हुए हैं, जिसको भी सर्दी खांसी हो रहा है, बुखार हो रहा है, तो वो बहुत ज़्यादा डर जा रहे हैं। तो जल्दी से जल्दी रिलीफ के लिए आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये अच्छा सिरप है, छोटा वाला देखिए, छोटा वाला 60 रुपये का है, आप देख सकते हैं। और आपको लोगों को घबराना नहीं है, अगर सर्दी खांसी हो भी रहा है तो चिंता की कोई विषय बात नहीं है। आप जो है नॉर्मली, अगर नॉर्मल सर्दी खांसी है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप नॉर्मली ठीक हुई हो जाएंगे। कोई भी सिरप पीजिए, बढ़िया सिरप होना चाहिए और ढंग से ट्रीटमेंट कराइए, जल्दी से जल्दी रिलीफ हो जाएगा। और वहीं अगर मान लीजिए कि रिलीफ नहीं हो रहा हो और सर्दी खांसी बढ़ते जा रहा हो, परेशानी बढ़ते जा रहा हो, सांस लेने में परेशानी बढ़ रहा हो, तो आपको जो है कंसल्ट करना चाहिए कोई गवर्नमेंट हॉस्पिटल में, वहाँ जा कर के टेस्ट कराना चाहिए। और अगर नॉर्मली सर्दी खांसी है तो आप ये सब सिरप का इस्तेमाल करके ठीक हो सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा आप हमको बताइएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको हेल्थ से रिलेटेड वीडियो बना बना कर देते रहते हैं और देते रहेंगे। धन्यवाद।